मैं मटका हूँ, मैं फ्रिज हूँ। तो जैसे कि तुम्हें पता ही होगा, इतनी गर्मी में लोगों को ठंडा पानी पीना बहुत पसंद होता है। हाँ पता है। तो देखते हैं हम दोनों में से कौन ज़्यादा फेवरेट है। तो मेरा आविष्कार 1918 में हुआ था। तो मेरा आविष्कार कब हुआ था सोच भी नहीं सकते हो। तो जो मटके का पानी पीना पसंद करते हो लाइक करो और कमेंट में आई लव टू ड्रिंक मटका पानी लिख दो। तो वही जो फ्रिज का पानी पीना पसंद करते हो सब्सक्राइब करो और कमेंट में आई लव टू ड्रिंक फ्रिज वाटर लिख दो। मैं मटके से ज़्यादा पानी को ठंडा कर सकता हूँ और मेरे आइस का भी आप मज़ा ले सकते हो। भले ही मैं ज़्यादा पानी को ठंडा नहीं कर सकता हूँ, लेकिन मेरे पानी का टेस्ट सबसे हटके होता है। और मैं पानी को ठंडा करने के साथ साथ खाना और फूड्स को फ्रेश रखता हूँ। मुझे खरीदने के लिए लोग कहते हैं 150 रुपया दूंगा। तो वही मुझे खरीदने के लिए आपको देना पड़ेगा कम से कम 10,000 रुपये। मटके की पानी पीने से कुछ नुकसान नहीं होता है और फ्रिज की पानी ज़्यादा पीने से तबीयत खराब होता है।